Students, I am Manish Mishra. Today I am up here to share a video session on the topic motion, which is the first chapter of your physics syllabus for the class 9th. I have posted several videos for class 11th and class 12th. This is in series, in the same series. It is first time for the class 9th. Now let us start the topic. What do you mean by motion? See, motion is a state. First of all, motion is a state. Now, by saying state, what do you mean by that? See, actually we mean that either the body would be at the state of rest or body would be in the state of motion. There are two possibilities. One, it could be at rest, another one, it could be at the state of motion. So, when do you say a body to be in the state of rest? A body is said to be in the state of rest when its position does not change with respect to time. When its position does not change with respect to time. And unlike to that, if a body changes its position with respect to time, then it is said to be in the state of motion. Okay? So, we can say that motion is said to be in the state, a body is said to be in the state of motion when it changes its position continuously, when it changes its position continuously with respect to time or any reference frame. That is what we will discuss about. But before doing so, I have divided the entire part of the motion chapter into three parts, three and four parts. I am not very much clear right now, but I have divided into three or four parts. In the very first part, I am dealing with the topic still displacement. What exactly is motion? Because the first thing you should know is that if we are talking about motion, it is a kind of a physical quantity. Now, we should know what physical quantity is, right? Physical quantity is a quantity that is measurable, that we can measure. It is known as physical quantity. Fine. I think this must be clear to you all. Then physical quantity can further be classified into scalar quantity and vector quantity. Scalar quantity are those quantity that has a magnitude, whereas vector quantity are those quantity that has magnitude as well as direction. Now let's start. See, scalar quantity, when we talk about scalar quantity, it has just a magnitude. But when we talk about vector quantity, it has magnitude as well as direction. There are two things that it has. Fine. Now, while saying so, what exactly does it mean? Let's say there are two points. Point number A and point number B. Humne yahan pe point A le liya aur yahan pe ek point B le liya. Let us mention it, point A and point B. Ab A se B tak jaane ke liye hum logon ne kai sare कर्व वाले पाथ लिए, ये आड़ा तिरछा पाथ ले लिया. तो ये जो टोटल पाथ जो भी बॉडी ने ट्रैवल किया ए से बी तक जाने में, उसको हम लोग क्या कहेंगे? वी कॉल इट डिस्टेंस, द पाथ ट्रैवल्ड बाय द बॉडी. लेकिन अगर ये समझे, और ये पाथ जो है कोई भी दिशा हो सकता है, ये वाला भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, आप किधर भी, आप फ्री हो, किधर से भी जा सकते हो. यानी कि डायरेक्शन कोई स्पेसिफिक तो है नहीं इसके अंदर. लेकिन अगर किसी ने कह दिया भाई शॉर्टेस्ट पाथ आपको ट्रैवल करना है, तो आप क्या करोगे? आप ये वाला रूट लोगे ना, दिस वन, ये वाली रूट लोगे. तो ये वाली जो रूट आपने ली है, तो इस वाले रूट के वजह से हुआ ये कि जो पाथ है वो शॉर्टेस्ट बन गया. और इस शॉर्टेस्ट पाथ को हम लोग क्या कहेंगे? वी विल कॉल इट डिस्प्लेसमेंट. तो डिस्प्लेसमेंट वाले में क्या हो गया? डायरेक्शन यूनिक हो गया. वेरस पहले वाले में क्या है? कोई भी डायरेक्शन स्पेसिफाइड है? नहीं है. सो अब मैग्नीट्यूड की बात कहाँ से आती है? तो मैग्नीट्यूड भी ऐसा है कि अगर मैंने कहा कि डिस्टेंस इज इक्वल टू 10 मीटर, तो इसमें से 10 जो है वो मैग्नीट्यूड है, मीटर क्या है? इसका यूनिट है. फाइन, बात समझ में आई आपकी? तो 10 क्या है? मैग्नीट्यूड है, और मीटर क्या है? उसका यूनिट है. तो मीटर ये बता रहा है कि हम डिस्टेंस के बारे में बात कर रहे हैं. अगर सेकेंड होता तो हम ये पता चलता कि वो टाइम के बारे में बात करता है. एंड लाइक वाइज. फाइन, इतनी बात क्लियर हो गई होगी आपकी. अब देखो, जब हमने कहा स्केलर क्वांटिटी, तो उसके अंदर कोई डायरेक्शन का बोध नहीं था. देयर इज, इट डिड नॉट गिव एनी सेंस अबाउट द डायरेक्शन. इट डिड नॉट गिव एनी सेंस अबाउट द डायरेक्शन. फाइन. नाउ, बट व्हेन वी टॉक्ड अबाउट डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी, इट गिव अ सेंस अबाउट डायरेक्शन. दैट इज द वन दैट वी डिस्कस्ड इन डिस्प्लेसमेंट. सो वी कैन ओवरऑल कंक्लूड दैट द डिस्टेंस इज अ
स्केलर क्वांटिटी, वेर एज डिस्प्लेसमेंट इज ए वेक्टर क्वांटिटी। ये चीज हम लोग जान सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत इसके अंदर नहीं। अब देखो अगला टॉपिक हम क्या देखते हैं कि कई सारे स्केलर क्वांटिटीज हैं। स्केलर क्वांटिटी में जैसे आ गया आपका मास। मास क्या है? मैटर कंटेंट ऑफ अ बॉडी, जो कि केवल मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करता है। टाइम, टेम्परेचर, ये सब क्या है? मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करते हैं, इनका डायरेक्शन से कोई बोध नहीं है। ठीक है, दैट इज डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन वही अगर मैं फोर्स की बात करूँ, फोर्स आप एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में अप्लाई करते हो ना, भाई मैंने इसको पुश किया तो एक डायरेक्शन दिया ना आपने। ठीक है, प्रेशर है तो फोर्स पर यूनिट क्रॉस सेक्शन एरिया। ठीक है, अब जैसे मान लो वेट है, वेट ऑफ द बॉडी, तो वेट जब हम लगा रहे हैं यानी कि अर्थ उस बॉडी को अपनी तरफ पुल कर रहा है। ठीक है, किसी भी मास को जब अर्थ अपनी तरफ पुल करता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? वी कॉल इट वेट, वेट ऑफ द बॉडी, है ना। तो वेट क्या हो गया? वेक्टर क्वांटिटी हो गया। वेलोसिटी, वेलोसिटी किस पे डिपेंड करती है? वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट पे का बात कर, मतलब डिपेंड कर रही होती है। तो डिस्प्लेसमेंट क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है। तो भाई वेलोसिटी क्या होगी? वेक्टर क्वांटिटी होगी। आपके नॉलेज के लिए मैं बता दूं कि जो स्केलर और वेक्टर का प्रोडक्ट होता है वो आपको मिलेगा वेक्टर। ठीक है, ध्यान रखना आप इस बात को। ठीक है, ये बड़ा काम आएगा आपके। ठीक है, और अगर वेक्टर और वेक्टर को प्रोडक्ट करोगे तो क्या मिलेगा आपको? स्केलर। ठीक है, ध्यान रखना इन दोनों बातों को। फाइन, अब देखिए तो स्केलर और वेक्टर, तो एक स्केलर क्वांटिटी हम लेते हैं यहाँ पे। जैसे मान लो कि एक वेक्टर क्वांटिटी ले लिया डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम को हम ये भी तो कह सकते हैं डिस्प्लेसमेंट इंटू वन अपॉन टाइम, ऐसा लिख सकते हैं ना। ठीक है, तो एक वेक्टर हो गया और एक स्केलर हो गया, इन दोनों के प्रोडक्ट को आप क्या कहोगे? यू विल कॉल इट अ वेक्टर क्वांटिटी। तो वेलोसिटी क्या हो गया आपका? वेक्टर क्वांटिटी हो गया। ठीक, वैसे एक्सेलरेशन वेलोसिटी पे डिपेंड है और टाइम पे डिपेंडेंट है। वेलोसिटी क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है। टाइम क्या है? स्केलर क्वांटिटी है। तो वेक्टर और स्केलर का यहाँ पे भी एक बार और क्या हो रहा है? प्रोडक्ट ले रहे हैं, तो उस केस में अब क्या हो गया? एक्सेलरेशन, वेक्टर क्वांटिटी। मेरे ख्याल से आसान हो गया अब आपके लिए वेक्टर को और स्केलर को सेग्रीगेट करना। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट थिंग। ठीक है, ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, व्हाट डू यू मीन बाय स्केलर क्वांटिटी एंड व्हाट डू यू मीन बाय वेक्टर क्वांटिटी, एक बार दोबारा रिपीट कर लेते हैं। ठीक है, देखो दोज क्वांटिटी विच हैज अ स्पेसिफिक डायरेक्शन, विच डू नॉट हैव अ स्पेसिफिक डायरेक्शन आर स्केलर क्वांटिटी, एंड दोज विच हैव और नीड अ स्पेसिफिक डायरेक्शन दे आर कॉल्ड वेक्टर क्वांटिटी। आई थिंक दिस मस्ट बी क्लियर टू यू ऑल। फाइन, अब नेक्स्ट हम चलते हैं अगले पॉइंट पे, दैट इज स्केलर के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। तो यू कैन सी ओवर हियर, ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर दिया है लेंथ, यानी कि पाथ ट्रेवल्ड बाय द बॉडी, डिस्टेंस कह लो आप उसको, लेंथ कह लो। ठीक है, देन देर इज अ टेम्परेचर, देन देर इज अ टाइम, देन देर इज अ मास, देन देर इज अ एनर्जी। ये सब क्या है? क्या है ये? इट इज ऑल स्केलर क्वांटिटी। ठीक है, अब इसके बाद अगर हम टर्म्स देखते हैं वेक्टर क्वांटिटी के, तो वेक्टर क्वांटिटी के अंदर क्या क्या आ जाएगा? फोर्स आ जाएगा। सी, फोर्स आ गया, वेट आ गया। ठीक है, देन डिस्प्लेसमेंट है, एक्सेलरेशन है, फ्रिक्शन है। ठीक है, वेलोसिटी है, देर आर सेवरल मैनी मोर। नाउ विल कम बैक टू द टॉपिक इटसेल्फ, दैट इज मोशन। व्हाट इज मोशन? मैंने पहले ही कहा मोशन इज अ स्टेट ऑफ अ बॉडी इन विच इट चेंजेज इट्स पोजिशन कॉन्टिन्यूसली विथ रेस्पेक्ट टू। ठीक है, दो चीज़ें, एक होती है टाइम और एक होती है उसका रेफरेंस फ्रेम। ठीक है, देर आर टू थिंग्स, वन इज योर टाइम, अनदर वन इज योर रेफरेंस फ्रेम। अब इन दोनों के रेस्पेक्ट में अगर कोई बॉडी अपनी पोजिशन को चेंज कर रहा होता है तो हम उसको कहते हैं कि वो भाई क्या है, बॉडी इज इन द स्टेट ऑफ मोशन। जैसे किसी चिड़िया का एक जगह से दूसरे, एक टहनी से दूसरे टहनी पे चला जाना। ठीक है, द बर्ड पर्चिंग अराउंड। ठीक है, सो दैट इज़ व्हाट वी कॉल व्हाट? अ मोशन। एरोप्लेन का मूवमेंट, मोशन। चींटियां रेंग रही हैं, मोशन। ठीक है, पेड़ वहीं के वहीं हैं, रेस्ट। ठीक है, तो मोशन के कई प्रकार होते हैं, उसके बेसिस की किस मोड ऑफ पाथ को वो फॉलो करता है। ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ मोड इट फॉलोज वी कैन हैव अ डिफरेंट, ठीक है, व्यूज़ ऑन द मोशन। उससे पहले यहाँ पे देख लो एक एक्टिविटी है, तो आप लोग कोशिश करना इसको खुद भी ट्राई आउट करने की। आप अपने चारों तरफ देखो और दो कॉलम बनाओ आप। ठीक है, एक बनाओ वो बॉडी जो आपके चारों तरफ हैं जो मोशन में है, और कुछ एक कॉलम बनाओ वो बॉडीज जो आपके चारों तरफ इन द स्टेट ऑफ रेस्ट पे हैं, और उनको नेम करने की कोशिश करो। ठीक है, और उनके मोशन की पिक्युलैरिटी के बारे में बात करो।
ठीक है, ताकि हमारा अगला टॉपिक जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो पाए। ठीक है, बहरहाल मैं वैसे एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, बट आप खुद भी करोगे तो ऑब्जर्वेशन जितना करोगे, बिकॉज साइंस इज ऑल अबाउट ऑब्जर्वेशन, जितना ज़्यादा ऑब्जर्व करोगे उतना ही ज़्यादा आपको इनसाइट जो होगा वो बेटर डेवलप होगा, ठीक है, अबाउट द साइंसेज। ठीक, तो वो रीजनिंग का है, वो रट्टा मारने की चीज़ें नहीं है, वो समझने की चीज़ें हैं। समझ गए आप लिख लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, राइट। समझना इज मोर इम्पॉर्टेंट रादर देन रॉटिंग इट अप, ठीक है, मगिंग इट अप। नाउ लेट्स मूव ऑन। ठीक, अब जैसे मान लो, अब मैंने मिसाल के तौर पे मान लिया कि पंखा मुझे दिख गया, तो पंखा गोल गोल घूम रहा है, तो उसका मोशन क्या हो रहा है, बार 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 उसी पाथ को रिपीट कर रहा है, तो मैं क्या कहूँगा, सर्कुलर मोशन कह दूंगा, रोटेशनल मोशन कह दूंगा, है ना, कह सकता हूँ। फिर उसके बाद चींटी जो है एक ही लाइन पे चली जा रही है, मैं उसको क्या कह दूंगा, स्ट्रेट पाथ मोशन इन स्ट्रेट पाथ, या फिर उसको और दूसरा अच्छा सा नाम दे देते हैं, लीनियर मोशन। ठीक है, अब एक मस्टर्ड सीड लिया, तबले पे उसको बीट कर दिया, अब वो ऊपर नीचे वाइब्रेट कर रहा, तार लेके खींच के या भन्ना रहा है, वो करके कर रहा है। ठीक है, अब जो मक्खियाँ जो हैं, मक्खियाँ कान पे आती हैं, या फिर मच्छर जो होते हैं वो कान के पास आते हैं तो भनभनाते हैं, राइट। तो उनकी जो पंख होते हैं, पंख की वाइब्रेशन जो होती है आपको फील हो रही है, तो वो क्या होता है, वाइब्रेटरी मोशन है। सी, जब आप अपने चारों तरफ के मोशंस के, मतलब आखिर उसके पंख की मूवमेंट हो रही है ना, रेस्ट पे तो नहीं है, तो वो मोशन का टाइप कैसा है, वो हम ऑब्जर्वेशन से समझ सकते हैं आराम से, कि कौन सा मोशन कैसा है। ऑन दैट बेसिस मोशन कैन बी क्लासिफाइड इनटू दिस डिफरेंट कैटेगरीज, जो कि पहला क्या है, लीनियर मोशन। ठीक है, जो कि मैंने चींटी वाला एक एग्जाम्पल दिया आपको, ठीक है, एक ही पाथ पे, स्ट्रेट पाथ पे अगर ट्रैवल कर रही हो तो उसको हम लोग कहते हैं लीनियर मोशन। अगर आप लोगों को में दिक्कत आ रही है कि स्ट्रेट लाइन सर किसको कह रहा है, तो स्ट्रेट लाइन का मतलब होता है, देखो जैसे बच्चा, ये मान लो कि आपके तीन एक्सेस हैं, पहले आप तो समझो कि दो एक्सेस हैं, ठीक है, बेसिक से स्टार्ट करते हैं, एक्स और वाई। अगर केवल एक्स एक्सेस पे चल रहा हो, ठीक है, केवल एक्स एक्सेस पे, तो भी स्ट्रेट लाइन है, वाई एक्सेस पे चल रहा है तब भी वो स्ट्रेट पाथ है। लेकिन अगर वो ऐसा चल रहा है, यानी कि दोनों का पाथ 2D हो जाएगा ये, ठीक है, तो इसमें क्या हो गया ये, ठीक है, ये पाथ टाइम, अगर ये एक एक्सेस टाइम ले लोगे पोजीशन, तब तो वो वन डायमेंशन ही होगा, तब वो 2D मोशन हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रही बात। तो ये ध्यान रखना, अगर केवल एक डायमेंशन चेंज कर रहा है बॉडी, यानी कि स्ट्रेट पाथ पे है, तो हम उसको वन डायमेंशन या फिर स्ट्रेट लाइन कहते हैं, अदरवाइज उसको डिफरेंट, ठीक है, 2D 3D एंड फर्दर हम लोग पढ़ेंगे आगे की क्लासेस में। ठीक है, सो चलिए, दूसरा हो गया सर्कुलर मोशन। व्हाट डू यू मीन बाय सर्कुलर मोशन? सी, सर्कुलर मोशन इज अ मोशन इन विच अ पार्टिकल चेंजेस और रिपीटेड पाथ अगेन एंड अगेन आफ्टर अ फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम। उसको हम पीरियोडिक मोशन, अगर फिक्स्ड इंटरवल टाइम कह देंगे तो क्या हो जाएगा, पीरियोडिक भी कहलाएगा। ठीक है, एक तो रोटेशनल है ही, साथ में वो पीरियोडिक भी हो गया। ऑसिलेटरी मोशन, सबसे अच्छा एग्जाम्पल ऑसिलेटरी का क्या है, कि आपने एक पेंडुलम देखना है, ठीक है, यू हैव अ पेंडुलम, ठीक है, एक बॉब है, बॉब को आपने खींच के यहाँ पे ले आया, ठीक है, छोड़ दिया, वापस आया, ठीक है, फिर यहाँ से वो आगे तक जाएगा, ठीक है, और ये मोशन चलता जा रहा है, ठीक है, दिस मोशन इज कॉन्टिन्यूसली। तो ये क्या हो गया, दिस इज एन ऑसिलेटरी मोशन, अ बॉडी कीप्स ऑन, ठीक है, मूविंग अबाउट अ फिक्स पॉइंट, और वो फिक्स पॉइंट क्या है, यहाँ पे है, ठीक है, राइट, इसको रेफरेंस पॉइंट भी कह सकते हैं। देन देर इज अ मोशन नोन एज रैंडम मोशन। ये खास करके जैसे मान लो कोई भी गैस है, ठीक है, एटम्स हैं, ठीक है, जैसे लिक्विड हो गया, गैस हो गया, जहाँ पे पार्टिकल्स फ्री टू मूव होते हैं, कभी भी पार्टिकल कभी भी एट द स्टेट ऑफ रेस्ट नहीं होते हैं, दे ऑलवेज कॉन्टिन्यूसली इन द स्टेट ऑफ मोशन, वाइब्रेट कर रहे होते हैं, एंड सच मोशन इज नोन एज रैंडम मोशन, और उसका खास नाम है, ठीक है, दैट इज व्हाट वी कॉल ब्राउनियन मोशन, ब्राउनियन मोशन, ठीक है, द मोशन ऑफ द पार्टिकल, राइट। सो ये हमारे डिफरेंट कैटेगरीज हो गए, जिसमें पाथ के रेस्पेक्ट में हम लोग मोशन को डिस्क्राइब कर सकते हैं, फाइन। अब हम लोग अगले टॉपिक पे आते हैं, अगले टॉपिक में, ठीक है, हम लोग बात करेंगे यूनिफॉर्म मोशन की और नॉन यूनिफॉर्म मोशन की। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय यूनिफॉर्म मोशन एंड व्हाट डू यू मीन बाय नॉन यूनिफॉर्म मोशन? तो सबसे पहले बात समझते हैं, यूनिफॉर्म मोशन उस मोशन को कहते हैं जिसमें बॉडी इक्वल डिस्टेंसेज, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में ट्रैवल कर रहा हो, ठीक है। व्हेन अ बॉडी ट्रैवल्स इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, देन इट इज सेड टू बी इन यूनिफॉर्म मोशन। देख रहे हो, इससे कोई मतलब नहीं है कि कितना छोटा या कितना बड़ा वो टाइम इंटरवल है, ठीक है, इट हैज टू बी इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम एज वेल एज इट हैज टू बी इक्वल डिस्टेंस। अगर इक्वल डिस्टेंस अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, या फिर अनइक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में कर दिया हो, तो क्या होगा, नॉन यूनिफॉर्म मोशन होगा।
ठीक है, देन वील कॉल इट अ नॉन यूनिफॉर्म मोशन. ठीक है, जैसे अब समझ लो यूनिफॉर्म मोशन का एक तरीका समझो आप कि अर्थ सन के चारों तरफ हर बार हर दिन जो है उसी रेट से घूम रहा है, यूनिफॉर्म मोशन है. ठीक है, आपकी जो बस है स्कूल बस है वो 40 किलोमीटर पर आवर के कांस्टेंट स्पीड से चल रही है, ये यूनिफॉर्म मोशन हो गया, बार बार उतना ही डिस्टेंस वो उतने टाइम में ट्रैवल कर रहा है. लेकिन अगर आपने एक्सेलरेटर पे पैर रख दिया, ठीक है, और एक्सेलरेटर दबा दे दिया, ठीक है, एक्सेलरेट कर रहे हो गाड़ी को, तो कभी 40 कभी 60 बार बार स्पीड बदल रही है, यानी कि अलग अलग टाइम इंटरवल पे हो सकता है कि वो अलग अलग स्पीड्स को ट्रैवल कर रहा हो. इन सच केस द बॉडी वुड सेट टू बी इन द नॉन यूनिफॉर्म मोशन. सो मेरे ख्याल से यहाँ पे यूनिफॉर्म मोशन और नॉन यूनिफॉर्म मोशन का कंसेप्ट क्या है, क्लियर है. नाउ विल डिस्कस, ठीक है, बिफोर आई मूव अहेड, ठीक है, इन द नेक्स्ट कैटेगरी आई विल डिस्कस अबाउट द डिफरेंट ग्राफ फॉर्मुलेशन ऑफ द, ठीक है, दिस मोशन टाइप्स. ठीक है, यानी कि यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म के डिफरेंट हम लोग ग्राफ एस्पेक्ट्स हम देखेंगे. तो इसमें सबसे पहला हम लोग एक काम करते हैं कि यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म का. तो पहला जो काम हमारा है कि एक यूनिफॉर्म मोशन है तो ये स्ट्रेट पाथ ट्रैवल करता है, तो भाई ये लीनियर दिखा रहे हैं हम लोग यहाँ पे, यानी कि डिस्टेंस जो है वो बराबर ट्रैवल. जैसे मान लो 2 है 4 है 6 है, ठीक है, 2 है 4 है और 6 है, और यहाँ पे पहले टाइम है 1 सेकेंड 2 सेकेंड 3 सेकेंड, तो हर एक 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 सेकेंड के बाद वो 2-2 मीटर ट्रैवल कर रहा है, देख रहे हो. तो यहाँ पे जो रेट है वो क्या है, सेम. ठीक है, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि 2 है 4 है 12 है, ठीक है, 1 है 2 है 3 है, तो पहले सेकेंड में उसने 2 मीटर ट्रैवल किया, दूसरे सेकेंड में उसने 4 मीटर ट्रैवल किया, तो स्ट्रेट पाथ हो गया. फिर अचानक से तीसरे में उसने यहाँ पे ट्रैवल कर लिया, तो ये अचानक से क्या हो गया, बढ़ गया. ठीक है, तो ये जाना चाहिए था स्ट्रेट ऐसा, लेकिन हो गया क्या, ऐसा कर्व आ गया. सो दिस इज नॉन यूनिफॉर्म मोशन. ये डिस्टेंस ग्राफ है और ये टाइम ग्राफ है, हम चाहें तो इसको ग्राफिकली हम लोग देख सकते हैं. यू कैन सी ओवर हियर कि द गिवन ग्राफ डिपिक्ट्स टू मोशन, वन इज योर यूनिफॉर्म मोशन, अनदर वन इज योर नॉन यूनिफॉर्म मोशन. अगर डिस्टेंस टाइम ग्राफ पे, डिस्टेंस के एक्सिस पे और टाइम के एक्सिस, अगर ये वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस, अगर ये पाथ स्ट्रेट लाइन है तो समझ लो कि ये यूनिफॉर्म है, और अगर कर्व हो रहा है देन यू कॉल इट अ नॉन यूनिफॉर्म मोशन. क्लियर हो गया यहाँ पे. तो यहाँ पे हम लोगों ने समझ लिया कि यूनिफॉर्म मोशन किसको कहते हैं और नॉन यूनिफॉर्म मोशन किसको कहते हैं. क्लियर, कोई दिक्कत है यहाँ पे? ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे, स्केलर वेक्टर ऑलरेडी हम लोगों ने कर लिया है. ठीक है, अब इसके बाद के टॉपिक हम लोग डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में बात करने वाले हैं. फाइन, नाउ व्हाट इज डिस्टेंस, थोड़ा सा मैंने आप लोगों को ऑलरेडी इसका क्लू दे दिया है. डिस्टेंस इज द टोटल पाथ ट्रैवल बिटवीन एनी टू पॉइंट. हमने 2 पॉइंट ले लिए, ठीक है, इस 2 पॉइंट से, ठीक है, हमने जो 1 पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जो टोटल पाथ ट्रैवल किया है, ठीक है, लेट्स से ए पॉइंट और यहाँ पे हमने लिया बी पॉइंट, इसमें जो टोटल पाथ हमने ट्रैवल किया है वी विल कॉल इट अ डिस्टेंस. ठीक है, नो मैटर ये कितना छोटा है और ये कितना बड़ा है, ये क्योंकि फिजिकल क्वांटिटी है. तो कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है, तो ये एक स्केलर क्वांटिटी है. ठीक है, ये पहली चीज़ क्या हो गई कि डेफिनेशन. डेफिनेशन में क्या काम लेंगे, हम लोगों ने ये समझा कि द टोटल पाथ ट्रैवल्ड बाय द बॉडी, ठीक है, इज नोन एज डिस्टेंस. इट इज़ अ स्केलर क्वांटिटी. भाई डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हो, ये थोड़ी कहा कि ईस्ट जा रहे हो, वेस्ट जा रहे हो, नॉर्थ जा रहे हो, साउथ जा रहे हो, शॉर्टेस्ट है, लॉन्गेस्ट है, क्या है, कुछ नहीं बताया. ठीक है, तो इसका कोई डायरेक्शन स्पेसिफाइड नहीं है, इसीलिए ये क्या है, स्केलर क्वांटिटी है. इट कैन बी मेजर्ड, भाई फिजिकल क्वांटिटी इट कैन बी मेजर्ड, है ना, तो कोई दिक्कत तो है नहीं. तो देखो एक एक करके हम लोग बस उस तार को जोड़ते चलेंगे या फिर तार को तोड़ते चलेंगे, काम हम जाएगा हमारा, राइट. तो इट इज अ स्केलर क्वांटिटी, इट हैज, इट कैन बी मेजर्ड. ठीक है, अब भाई फिजिकल क्वांटिटी है तो ये सारी बातें होंगी ही होंगी, है ना. नाउ इसका यूनिट क्या होगा, यूनिट इज मीटर. ठीक है, यूनिट विल बी मीटर क्योंकि लेंथ है. ये हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है. सो लेट्स टेक अ क्विक रिव्यू कि स्केलर क्वांटिटी क्या है. दोज क्वांटिटी दैट हैज़ अ मैग्नीट्यूड बट डू नॉट हैव अ डायरेक्शन, दैट कैन हैव अ नंबर बट डू नॉट हैव अ डायरेक्शन, ठीक है, आर नोन एज स्केलर. एंड दोज क्वांटिटी दैट हैज़ नंबर दैट इज मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन, दे आर कॉल्ड वैक्टर क्वांटिटी. ठीक है, तो ये जो हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया उसको आप लोग क्लोजली देखोगे. नाउ लेट्स कम बैक टू द टॉपिक डिस्प्लेसमेंट. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय डिस्प्लेसमेंट, उसी हम लोग एग्जाम्पल को लेते हैं, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक. अब हमने क्या किया, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुंचने के लिए एक शॉर्टेस्ट पाथ का चयन किया. वी चूज अ शॉर्टेस्ट पाथ बिटवीन द
टू पॉइंट्स ए एंड बी, ये सीधा सीधा रास्ता, ठीक है। तो दिस हैज़ अ स्पेसिफिक डायरेक्शन, सबसे छोटा अगर हम कह रहे हैं तो सबसे छोटा, इससे छोटा तो कुछ होगा नहीं, ठीक है। यानी कि इसकी डायरेक्शन क्या हो गई, यूनिक हो गई। इन सच सिनेरियो इट विल बी रेफर्ड टू एज अ वेक्टर क्वांटिटी एंड दिस वेक्टर क्वांटिटी इज व्हाट, डिस्प्लेसमेंट। तो हम क्या कह सकते हैं, द शॉर्टेस्ट पाथ बिटवीन द टू पॉइंट इज नोन एज डिस्प्लेसमेंट। समझ में आई बात, द शॉर्टेस्ट पाथ बिटवीन द टू पॉइंट दैट इज इनिशियल पॉइंट एंड द फाइनल पॉइंट इज नोन एज डिस्प्लेसमेंट। भाई ये भी फिजिकल क्वांटिटी है, तो कैसा फिजिकल क्वांटिटी, तो ये वाला जो है ये वेक्टर है, इसकी यूनिट क्या होगी, भाई ये भी तो लेंथ बता रहा है, ठीक है, ये भी मीटर होगा, ठीक है। तो डिस्टेंस भी मीटर, ये भी मीटर। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, दोनों को हम लोग चाहें तो डिस्टिंग्विश भी कर सकते हैं। तो भाई डिस्टेंस क्या हो गया, स्केलर क्वांटिटी, डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, वेक्टर क्वांटिटी। डिस्टेंस जो है पाथ के नेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है, नहीं करता, और वेलोसिटी जो होते हैं वो पाथ के नेचर पे डिपेंड करता है। शॉर्टेस्ट पाथ जो होगा वही होगा डिस्प्लेसमेंट, है ना। तो ये बातें सब हम लोग देख लेंगे, सेग्रीगेशन में काम आएंगे हमारे, राइट। नाउ अब हम लोग वही डायग्राम से एक देखते हैं इसको, कि एक पॉइंट हमारा ये वाला और एक पॉइंट हमारा ये, ठीक है। अब यहाँ से एक पाथ ले लिया, ये जो बड़ा वाला पाथ आप देख रहे हो ये वाला, ये ब्लू वाली लाइन, ये ब्लू वाली लाइन डिस्टेंस है, वेराज ये जो ग्रीन वाली लाइन है वो क्या है, डिस्प्लेसमेंट है। ये शॉर्टेस्ट है इसीलिए उसको हम लोग डिस्प्लेसमेंट कह रहे हैं, फाइन, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता ही दिया है, ठीक है। अब एक हमारा एक्सप्लेनेटरी केस है, ठीक है, उसमें आप देख लो, देर इज़ अ प्लेस कॉल्ड सैन फ्रांसिस्को इन USA, और एक और दूसरा जगह है स्टेट्स में, दैट इज़ कॉल्ड सैक्रामेंटो, ठीक है, कमर, सैक्रम, सैक्रम इज़ अ बोन, जो कमर का बोन होता है उसको कहते हैं, क्योंकि नैरोअर पार्ट होता है वहाँ पे, एक माउंटेन जैसा है वहाँ पे, तो वो सैक्रामेंटो मतलब, इसीलिए उसको सैक्रामेंटो कहते हैं, ठीक है, कमर जैसा। वो US का नक्शा देखोगे तो आपको लगेगा वो कमर जैसा एक चौड़ा सा इधर टाइप से, है ना। खैर कोई बात नहीं, हम नक्शा नहीं बता रहे आपको, ये देखिए यहाँ पे, तो सैन फ्रांसिस्को यहाँ पे है आपका, ठीक है, हियर इज़ योर सैन फ्रांसिस्को एंड हियर इज़ योर व्हाट, सैक्रामेंटो। तो यहाँ से आपने स्ट्रेट पाथ ये ब्लैक वाली ले ली, ये क्या होगी, डिस्प्लेसमेंट, और ये जो रेड वाली पाथ जो देख रहे हो, हैपहैज़र्ड पाथ जो है, ठीक है, दैट इज़ व्हाट, दैट इज़ योर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, डिस्टेंस। तो ये रेड वाली लाइन डिस्टेंस बता रहा है और ये ब्लैक वाली लाइन क्या बता रहा है, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो ये देखो, अब देखो एक और बात यहाँ पे समझने वाली है, कि डिस्टेंस के नॉट बी जीरो, भाई टोटल पाथ है जीरो तो नहीं होगा, लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या है, पाथ पे डिपेंडेंट है। यानी कि पाथ अगर यहाँ से यहाँ तक आ गए, इनिशियल और फाइनल दोनों का सेम है, तो क्या होगा, देर इज़ नो नेट चेंज इन द पोजिशन ऑफ द बॉडी। अगर नो नेट चेंज इन पोजिशन ऑफ द बॉडी है, यानी कि इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट सेम है बॉडी के लिए, तो आप क्या कह सकते हो, आप यही कहोगे ना कि बॉडी ने अपनी पोजिशन बदली नहीं, और जब बदली नहीं तो उसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, जीरो। सो ऑल दो बॉडी मूव किया है, बट स्टिल वी आर सेइंग दैट डिस्प्लेसमेंट इज जीरो। समझ में आ रही बात, देन ऑल्सो वी आर सेइंग दैट डिस्प्लेसमेंट इज जीरो, बट डिस्प्लेसमेंट कैन नेवर बी जीरो। ये भी एक डिस्टिंक्शन है दोनों के बीच में, डिस्प्लेसमेंट कैन बी जीरो बट डिस्टेंस कैन नेवर बी इक्वल टू जीरो, ठीक है। नाउ देर आर अनदर एक्सप्लेनेटरी केस, ठीक है, वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट, ठीक है। मान लो हमारे पास दो बच्चे हैं, एक है अशोक और एक है श्याम, ठीक है, स्विमर्स हैं दोनों, और एक 20 मीटर की लंबाई वाली एक पुल है, स्विमिंग पूल, ये देख रहे हो यहाँ पे स्विमिंग पूल है, और उसमें तैरना चाहते हैं, ठीक है। तो अशोक, अब देखो अशोक स्विम तीन लेंथ मतलब एक बार, दो बार, तीन बार, ठीक है, और श्याम स्विम्स फोर लेंथ, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, ठीक है, ऐसे करके वो ट्रैवल कर रहे हैं, बात समझ में। अब देखो अशोक डिस्प्लेसमेंट इज, भाई तीन बार ही कर रहा है, तो जैसे देखो समझो आप पहले, ठीक है, क्या होगा, एक बार आया एक लेंथ, दूसरी बार आया, ठीक है, तो जब दूसरी बार पहुंचा यहाँ पे, तो आप वापस अपनी पॉइंट पे आ पहुंच गया ना, तो इसकी डिस्प्लेसमेंट क्या होगी, जीरो। लेकिन जब तीसरी बार आया तो उसकी डिस्प्लेसमेंट अभी 20 मीटर की पुल की लेंथ है, तो भाई उसका जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो कितना होगा, 20 मीटर होगा, ठीक है, क्लियर हो गया। अब अगले पॉइंट पे देखो, अब आप अगले पॉइंट में क्या हो रहा है कि श्याम अब ट्रैवल कर रहा है, तो चार चक्कर लगाया उसने, एक चक्कर लगाया, दूसरा चक्कर लगाया, जीरो हो गया, फिर तीसरा चक्कर लगाया, चौथा चक्कर लगाया, फिर जीरो हो गया। तो भाई चार चक्कर में वो क्या हो गया, जो टोटल उसने डिस्प्लेसमेंट अशोक ने और श्याम ने किए वो क्या हो गया, जीरो हो गया। लेकिन श्याम के बारे में उसने क्या कहा, इट इज़ सेइंग डिस्टेंस निकाल रहा है, तो डिस्टेंस क्या हो, चार, एक चक्कर में कितने होते हैं 20, तो चार चक्कर में कितने होंगे, चार इंटू 20, यानी कि कितने हो गए, 80 मीटर उसने ट्रैवल किया,
ठीक है। अब ये पूछ रहा है हु हैज़ अ ग्रेटर डिस्प्लेसमेंट, अशोक और श्याम। ऑफकोर्स अशोक, ठीक है, अशोक का जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितने का है, 20 मीटर का है, और श्याम का डिस्प्लेसमेंट कितना है, जीरो है। और डिस्टेंस किसका ज़्यादा है इस केस में, तो ऑफकोर्स किसका होगा, श्याम का होगा, क्योंकि भाई डिस्टेंस उसने कितना ट्रैवल किया, अशोक ने, अशोक ने डिस्टेंस ट्रैवल किया 3 × 20 दैट इज 60 मीटर, और श्याम ने कितना ट्रैवल किया, 4 × 20 दैट इज इक्वल टू 80 मीटर्स। ठीक है, मेरे ख्याल से यहाँ तक तो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा आप लोगों को कि डिस्टेंस का कंसेप्ट क्या है, डिस्प्लेसमेंट का कंसेप्ट क्या है। हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोशन को कवर कर लिया, फिर हम लोगों ने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के सारे केसेस जो है वेरीफाई कर लिए। ठीक है, आई थिंक देर इज नो प्रॉब्लम एट ऑल रिगार्डिंग दिस। ठीक है, कोई दिक्कत है तो बताओ आप पहले। ठीक है, अब इसके बाद जो है हम लोग अगला जो सेशन करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो, ठीक है, उसमें हम लोग पढ़ेंगे स्पीड और वेलोसिटी के बारे में। ठीक है, सो इस लेसन में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा है वो एक बार क्विक व्यू देख लेते हैं हम लोग। ठीक है, उसके बाद हम लोग इसको वाइंड अप करेंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ पे सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको मैंने एक्सप्लेन कर दी है, ठीक है, तो इसकी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये आप खुद देख लेना एक बार, एंड देन कॉम्पास जो है, ठीक है, अब यहाँ पे देखो एक तो जो है डायरेक्शन बता रहा है, और इसमें ज़्यादा डायरेक्शन देखो यहाँ पे देख रहे हो, नॉर्थ ईस्ट है, मीन्स ईस्ट से नॉर्थवर्ड जा रहे हो तो नॉर्थ ऑफ ईस्ट हो गया, वेस्ट से आप नॉर्थवर्ड जा रहे हो नॉर्थ वेस्ट हो गया। ठीक है, और इधर आप वेस्ट साउथ से आप वेस्ट की तरफ जा रहे हो तो साउथ वेस्ट हो गया। ठीक है, लाइकवाइज ये हम लोग कॉम्पस हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, डायरेक्शन के लिए, खैर इसका कोई मतलब नहीं। अब देखो हमारा एक इनिशियल पॉइंट है, आर्ट गैलरी है, हमें कैफ़े में जाना है, और बीच में एक बेकरी पड़ता है, भाई केक वेक खाएंगे एनर्जी लेंगे तब तो आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो पहला पॉइंट में देखो दो प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे। ठीक है, पहली प्रॉब्लम वो कह रहा है कि मेक योर इनिशियल पॉइंट एज द आर्ट गैलरी। ठीक है, हमारा पहला पॉइंट क्या हो गया, स्टार्टिंग पॉइंट हमारा हो गया आर्ट गैलरी। ठीक है, एंड फाइनल पॉइंट टू बी द कैफे। ठीक है, जॉन ट्रैवल्स फ्रॉम आर्ट गैलरी टू बेकरी, ठीक है, टू द कैफे, व्हाट इज द डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस क्या, टोटल पाथ ट्रेवल बाय द बॉडी, भाई 2.5 + 4 कितने हो गए, 4 × 2 = 6, 6.5 तो 6.5 किलोमीटर। ठीक है, व्हाट इज द डिस्टेंस इन द सेकेंड प्रॉब्लम। ठीक है, अब देखो मेक योर इनिशियल पॉइंट एज अ बेकरी, बेकरी को इनिशियल पॉइंट बना लिया। ठीक है, एंड फाइनल टू पॉइंट टू बी कैफे। ठीक है, देन सॉल्व द प्रॉब्लम, जॉन ट्रैवल्स टू द बेकरी, ठीक है, जॉन ट्रैवल्स फ्रॉम बेकरी एंड देन द आर्ट गैलरी। ठीक है, तो बेकरी की तरफ गया कितना, बेकरी की तरफ गया 4, फिर वापस आया होगा 4 × 4 = 8, और फिर इधर गया होगा 2.5, तो 8 और 2.5 यानी कि 10.5, तो इसने कितने ट्रैवल किए डिस्टेंस, 10.5 किलोमीटर। ठीक है, ये ध्यान रखोगे, ये सब मतलब कंफ्यूज करने वाले स्टेटमेंट्स होते हैं, बट आराम से देखोगे समझ में आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से लेक्चर्स यहाँ तक कंप्लीट होगा आपका। ठीक है ना, उसके बाद देखिए अब हम लोग इस वाले स्लाइड को ख़त्म करेंगे, इस वाले सेशन को हम लोग ख़त्म करेंगे। तो इसमें हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया है वो हम लोग देख लेते हैं एक बारी। ठीक है, कि डिस्प्लेसमेंट इज़, देखो अब एक बात बताओ, मैंने कहा ना अभी कि डिस्टेंस कैन नॉट बी इक्वल टू ज़ीरो, वेयर एज डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, कैन बी इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि डिस्प्लेसमेंट कैन बी लेस देन डिस्टेंस। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट जो होगा, ठीक है, वो आपका लेस देन और इक्वल टू हो सकता है डिस्टेंस के। ठीक है, बड़ा नहीं हो सकता, ये ध्यान रखो, बड़ा कतई नहीं हो सकता, या तो बराबर हो सकता है नहीं तो उससे छोटा हो सकता है। यू आर गेटिंग द पॉइंट। ठीक है, तो ये चीज़ें हम लोगों ने समझ ली हैं अब तक। ठीक है, फिर व्हाट वी हैव गॉन थ्रू दिस लेसन इज दैट हम लोगों ने फिजिकल क्वांटिटी के बारे में पढ़ लिया, स्केलर वेक्टर के बारे में पढ़ लिया, डिस्टेंस के बारे में पढ़ लिया, देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट डिस्प्लेसमेंट, देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द डिस्टिंक्शन बिटवीन डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट, कुछ हम लोगों ने उससे रिलेटेड प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने की कोशिश की है। ठीक है, नाउ बिफोर आई पुट एंड टू टूडेज लेक्चर, ठीक है, आई वुड रिक्वेस्ट कि यू विल फाइंड माई ईमेल आईडी इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स, एंड डू गिव योर कमेंट्स एंड राइट एनी प्रॉब्लम व्हाटसोएवर यू हैव, ठीक है, रिलेटेड टू दिस टॉपिक। ठीक है, एंड आई विल ट्राई माई बेस्ट टू सॉल्व इट आउट। ठीक है, इवन यू कैन पोस्ट योर क्वेरीज इन द कमेंट सेक्शन, सो दैट इज मीन्स हाईली रिकमेंडेबल। अगर आपको कोई प्रॉब्लम लगती है वीडियो से रिलेटेड, देन डू गिव मी योर सजेशंस सो दैट आई कैन इम्प्रूव, एंड सब्सक्राइब सो दैट इफ़ एनी ऑफ द वीडियो इज़ बीन पोस्टेड इट
hits to your system right away. ठीक है, you don't have to ponder whether the things are coming or not. It will be continuously done. So no need to worry for that. You have very limited syllabus. ठीक है, first I'll be discussing about the syllabus as a whole and then I'll move on to the means more elaborative part for discussing about the foundation things and all. ठीक है, till then goodbye, take care and do like and subscribe. Thank you. Thanks a lot.